नमस्कार भाई दोस्तों बैसाखी और खालसा दिवस का पावन पर्व पावन दिन और इतनी बड़ी खुशखबरी ये बात हम नहीं बोल रहे हैं जो ये टम्पू टाइप लोग होते हैं ना इनके क्या होते हैं ज्योतिष होते हैं वो ज्योतिष विद्या पढ़ के बताते हैं कि क्या होने वाला है अगर वो बताने लग जाए कि संयुक्त पंजाब एक होने वाला है तो चिंटो तुम्हारी कुछ समझ में आएगा क्या खुद बता रहे हैं हम नहीं कह रहे सुना देंगे आपको किसी को वीडियो चाहिए तो बता देना क्या बोल रहे हैं हालांकि ये बातें घुमा फिरा के बोलते हैं लेकिन अब इनको लगने लगा कि संयुक्त पंजाब एक होने जा रहा है संयुक्त पंजाब एक होने जा रहा है सबसे बड़ी खुशी की बात यह है और सबसे बड़ी बात बताएं आपको ये लेंदे पंजाब को भी और चढ़ पंजाब को भी इकट्ठा कर रहे हैं भले यह भी इकट्ठा होगा दो से और अट्ठाईस के बीच में दो और अट्ठाइस के बीच में आपको सुनवाएंगे सुनकर बड़ी खुशी होगी ठीक है ना दूसरी तरफ ट्रंपा डोंट टू कागज मांग लिए बोले जितने गुज्जू भाई है ना अपनी जेब में कागज लेकर घूमना सबके कागज चेक किए जाएंगे कागज चेक करेगा वो सबके उसने मांग लिया आपको दोनों खबरें बताते हैं लेकिन उससे पहले ये कुछ भाइयों ने ना गूगल पे पे भेजा था यह है लखविंदर चहल दो सौ रुपये मनदीप सिंह सौ रुपये सिंह बलविंदर दो सौ इक्यावन रुपए मुख्तियार सिंह सौ रुपये बलविंदर रेनू सौ रुपये और तरसेम सिंह बाजवा सौ रुपये इन्होंने भेजे थे जो कि मिले हैं बहुत बहुत धन्यवाद इन भाइयों का अब बात करते हैं भाई मतलब ये उल्टी गंगा कैसे बने लगी पहले तो ये बताओ ये तो उल्टी गंगा बह की भाई ये लोग बोल रहे हैं संयुक्त पंजाब एक होने जा रहा है कुंडलियां देख रहे हैं ये हम नहीं कह रहे लेकिन ये कुंडली देख के बता रहे हैं कि भाई पंजाब की कुंडली ये कह रही है वो वापिस संयुक्त पंजाब एक होने जा रहा है बड़ी खुशी हुई आपको भी खुशी होगी आप सुन सकते हो हम नहीं कह रहे खुद सुन दूसरी स्थिति में आपको बहुत अच्छे से बताऊ आपको भी अच्छी खुशी होगी कि आने वाला जो समय है पंजाब के लिए बहुत अच्छा समय है अभी जो स्थिति बनती है वो स्थिति पंजाब की इतनी पॉजिटिव बन रही है कि ये जो पंजाब है भारत का और वो पंजाब है पाकिस्तान का ये दो एक होने वाले हैं और ये 2027 में इसका आप नज़ारा देखेंगे नवंबर 27 से 28 के बीच में दोनों पंजाब एक हो जाएंगे तीनों आप कुंडली का अध्ययन करें भारत की कुंडली का पंजाब की कुंडली का और पाकिस्तान की कुंडली का तो आपको तीनों से स्थिति दिखाई दे जाएगी कि ये अब पाकिस्तान से पंजाब जाने वाला है और पंजाब भारत में आने वाला है और पंजाब अब बढ़ने वाला है तो हमारे पंजाब अब बढ़ने वाला है चिंटों को तो बड़ी तकलीफ होगी भैया ये सुनकर चिंटों को तो बड़ी तकलीफ होगी अभी तो रुको जरा इसके झटके और भी बताएंगे आपको ये सिर्फ अगर यहीं पे रुका होता ना तो हम मान लेते भाई ठीक है ये यहीं पे रुक गया कोई बात नहीं है बाकी आगे भी जी ने बहुत कुछ बोलिया है बहुत कुछ बोलिया है कैसे बनेगा संयुक्त पंजाब लेकिन जो ये बोलते हैं ना घुमा के बात करते हैं ये घुमा के बात मत करो डायरेक्ट बात करो जैसे अपने ट्रंप साहब बोल रहे हैं डायरेक्ट डायरेक्ट बोलने लगे ट्रंप साहब ट्रंप साहब तो वैसे भी डायरेक्ट ही बोलते हैं किसी को कुछ ये तो है नहीं भाई किसी से कुछ लेना देना है या दबना है ना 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 वो सीधा बताते हैं क्या करना है डायरेक्ट आदेश पारित कर देते हैं वो अब ये होगा भाई अब अमेरिका में चौबीस घंटे साथ रखने होंगे डॉक्यूमेंट नहीं तो खानी पड़ेगी जेड़ की हवा लागू हो नया कानून और कब से लागू हो रहा है तो लागू हो लिया अमेरिका में ट्रंप प्रशासन ने अप्रवासी के लिए एक और नियम लागू किया इसके तहत अब सभी अप्रवासियों को 24 घंटे अपने लीगल डॉक्यूमेंट अपने साथ रखने होंगे इस नियम का मकसद देश में अवैध अप्रवास पर रोक लगाना और अवैध रूप से रह रहे सैकड़ों लोगों को देश से बाहर निकालना ट्रंप प्रशासन का नियम ग्यारह अप्रैल दो से लागू हो चुका है आज तेरह है ग्यारह से लागू हो चुका है व्हाइट हाउस ने घोषणा की है कि अमेरिका में तीस दिन से ज्यादा समय में रह रहे विदेशी नागरिकों को संघीय सरकार के पास पंजीकरण करवाना होगा ऐसा न करने पर उन्हें जेल जुर्माना और रिपोर्ट का सामना करना पड़ सकता है इस ऐलान के बाद से अमेरिका में रह रहे कई अप्रवासी चिंता में पड़ गए विशेष तौर पर गुज्जू भाई चिंता में पड़ गए भाई गुज्जू तो भाइयों के पास लीगल डॉक्यूमेंट कौन है वो कितने तक पाकिस्तान वाला के डॉक्यूमेंट लेकर जा रहे हैं कहीं कहीं के लेकर जा रहे हैं जितने भी गज्जू हैं गजुओ के पास एक भी लीगल डॉक्यूमेंट नहीं है शाबाश तुम्हारा इलाज तो भाई ट्रंप ही करता है बाकी तो देख लिया इस नियम को लेकर व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव कैरोलिन ने कहा यूएसए में तीस दिन से ज्यादा समय तक रहने वाले सभी विदेशी नागरिकों को संघीय सरकार के पास अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा इस नियम का पालन न करना एक अपराध है जिसके लिए जुर्माना और कारावास का प्रावधान है उन्होंने कहा कि अगर ऐसा नहीं किया तो आप, आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा जुर्माना लगाया जाएगा और डिपोर्ट कर दिया जाएगा जिसके बाद आप कभी भी, भी अमेरिका में वापस नहीं आ पाओगे वैसे पता है ना अमेरिका में तुम्हारे सब तुम्हारे सबसे बड़े गुज्जू को बैन कर दिया गया था बैन बैन वो भी लगने वाला है दोबारा ठीक है ना चौदह साल से ज्यादा उम्र के सभी गैर नागरिक को जो तीस दिन या उससे ज्यादा समय तक अमरीका मर रहे हैं उन्हें जी तीन आर फार्म का इस्तेमाल करके सरकार के साथ रजिस्ट्रेशन करवाना होगा माता पिता को अपने चौदह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा ग्यारह अप्रैल या उसके बाद यूएसए पहुंचने वालों को आने के तीस दिनों के अंदर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा इसका पालन न करने पर जुर्माना कारावास या फिर दोनों हो सकते हैं अपना पता बदलने वाले व्यक्तियों को दस दिनों के अंदर रिपोर्ट करना होगा ऐसा न करने पर उन्हें पांच हजार डॉलर तक का जुर्माना हो सकता है चौदह साल की उम्र वाले बच्चों को तीस दिनों के अंदर री रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और अपना फिंगर भी जमा करना होगा मतलब तुम्हारे को चारों तरफ से ना दबा दिया भैया वो ट्रम्प है पहले ही बोला था पहले ही बोला था कि पंगा ना लियो पंगा ना लियो लेकिन तुम तो एक पंगा और लेकर बैठे हो ये तुम्हारे ज्योतिष कहाँ कहाँ से ज्योतिष विद्या निकाल रहे हैं पहले तो ये बताओ ये जो ज्योतिष विद्या है जो एक कहाँ कहाँ से वही एक मतलब समझ में नहीं आया कुछ है? इनका हैं? इनका जहर बहुत है इनके अंदर के बीच में दोनों पंजाब एक हो जाएंगे वो पत्रों कर रहे थे माने वो भी आपने दो चार दिन पहले ही देखा होगा कि जब उनके सुटाई अभियान हुआ और जिसके लगे हुए थे अब घर के बाहर निकलने की दिक्कत ये दो ए होने वाले हैं और ये 2027 में इसका आप नजारा देखेंगे नवंबर 27 से 28 के बीच में दोनों पंजाब एक हो जाएंगे तीनों आप कुंडली का अध्ययन करें भारत की कुंडली का पंजाब की कुंडली का और पाकिस्तान की कुंडली का तो आपको तीनों से स्थिति दिखाई दे जाएगी कि ये अब पाकिस्तान से पंजाब जाने वाला है और पंजाब भारत में आने वाला है और पंजाब अब बढ़ने वाला है तो हमारे गुरु गोविंद सिंह जी की इच्छा पूरी होने वाली है और उनकी अंतर्गम शक्ति है जो भारत के साथ काम कर रही है भारत की सुरक्षा को बढ़ा रही है उनके साहबजादों के जो बलिदान है वो अब व्यर्थ नहीं जाने वाला है अब पंजाब बढ़ने वाला है ये ना देखो कितने अच्छे तरीके से घुमा के बोलते हैं इनको पता नहीं कहाँ से पता तो लग गया भाई संयुक्त पंजाब एक होने जा रहा है संयुक्त पंजाब एक होने जा रहा है इनको पता तो लग गया लेकिन अब ये क्या करने लगे दशमेश पिता गुरु गोविंद सिंह महाराज के बच्चों की कुर्बानियाँ नहीं जाएंगी वो भारत के साथ हैं वो संयुक्त पंजाब के साथ थी भाई संयुक्त पंजाब एक अलग देश होता था नहीं पता हो तो ना थोड़ा पता किया करो तुम ये बीच में भारत भारत जोड़ा रहे हो ना ये मत अड़ाया करो इतना अड़ाना ठीक नहीं होता ये तो जो तुम घुमा फिरा के बातें करते हो ना इतनी घुमा फिरा के बातें नहीं करनी चाहिए सबको पता है दशमेश पिता गुरु गोविंद सिंह महाराज जिन्होंने अपना सरबंस दान कर दिया और फिर भी अकाल पुरख को बोला था ये अकाल पुरख में तेरा देना नहीं दे पाया वो धरती है संयुक्त पंजाब की संयुक्त पंजाब की धरती है वो संयुक्त पंजाब की धरती है ना सिंघों की कौम है वो सिंघों की टम्पू थोड़ा साइड में रहे तो ही ठीक रहता है टम्पू का इलाज वो ट्रंप ही ठीक कर रहा है टम्पू का इलाज यहाँ पर भी होगा यहाँ पर भी होगा यह मसलरा नहीं होगा यहाँ पर भी होगा लेकिन तुम अब बातें घुमाओ मत गुमा ज्योतिष महाराज जो तुम कह रहे हो ना कि भारत बढ़ेगा ठीक है बड़ो अच्छी बात है सभी बड़ो हम तो ये कहते हैं सभी बड़ो पूरी दुनिया में खालसा राज हो हम तो ये बात कह रहे हैं ये बात कहते हैं हम तो हम तो शुरुआत से कहते हैं भाई संयुक्त पंजाब एक कर दो भाई कर दो संयुक्त पंजाब एक जहां जहां भी कर रखा है आधे से ज्यादा तो पाकिस्तान में तोड़कर दे रखा है पंजाब को आप लोगों की क्या राय भी इसके बारे में अपनी राय रखना आपकी राय का इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत श्री अकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर दबाना दोस्तों ऑफिशियल दीपक चैनल बात हक और सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह